Okay, so let us continue our discussion with angle and magnitude, right? So we know a complex number, let us say that z is equal to a plus bi. So we know the magnitude of this complex number, that is root of a square plus b square. And what is the argument of this? Argument is nothing but tan inverse of b by a. So this is the basic which we all know. So in last lecture we will have a quick recap that what is the angle condition, that whenever gh is equal to minus 1, so what is angle? Angle is nothing but 1 at an angle of 180 degrees. So it will be magnitude of gh is equal to 1, and what is argument or angle of gh is always plus or minus 180 degrees, or we can say that odd multiple of 180 degree, right? So we have seen a question where we have calculated the angle of gh. So what is the purpose of finding the angle? The purpose of finding the angle is if you want to check whether the point lies on the root locus or not. If you want the point, whether the point lies on the root locus or not, then we can find the angle condition. Okay, so let then second is your magnitude condition. So what is magnitude? Mod of gh is equal to 1, right? So this we know, but magnitude condition we can only check when it satisfies the angle condition. Means whenever the point lies on the root locus, there is a point in checking the magnitude condition. And why this magnitude condition is needed? Because to find the system gain k at any point, right, on the root locus. So if I want to find the value of k at any point, then I need to check the magnitude condition. So let us this will be clear by using the example. So yeah, main clear ho jayega, ek example solve karenge to. तो इन्होंने क्या बोला है कि gh is equal to k upon s in bracket s plus 4. तो हमें find करना है what is the value of k at s is equal to minus 2 plus j5. अभी एक simple fund है, हमें क्या find out करना है, k find out करने के लिए क्या चाहिए, magnitude condition. लेकिन magnitude condition कब apply करेंगे हम, whenever it will if the point is on the root locus. लेकिन अगर point root locus पे है ये चेक करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, एंगल कंडीशन फाइंड आउट करना पड़ेगा. मींस फिर से हम टॉप डाउन अप्रोच, राइट, पहले क्या करेंगे, एंगल कंडीशन. एंगल कंडीशन अगर सेटिस्फाई होती है तो पॉइंट रूट लोकस पे लाया होगा. अगर पॉइंट रूट लोकस पे लाया होगा तो ही हम मैग्नीट्यूड कंडीशन अप्लाई कर सकते हैं, और मैग्नीट्यूड कंडीशन अप्लाई करने के बाद में हमें क्या मिलेगा, वैल्यू ऑफ के मिलेगा, राइट. सो लेट अस सॉल्व दिस प्रॉब्लम. सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस टेक द वैल्यू एंगल ऑफ जी एच. सो व्हाट इज द एंगल ऑफ जी एच? एंगल ऑफ दिस gh, right, when s value is minus 2 plus j5. So just substitute the value of here. So what is angle k divided by angle of minus 2 plus j5 at an angle of 2 plus j5? This values I am taking after substituting the value of s is equal to minus 2 plus j5 here. So angle condition se hame kya mila, that if we calculate the angle so we know that in complex number, if angles are in multiplication, then angles get added. If two number complex numbers are in division, then angle gets subtracted, right? So ye funda use karke humne iska angle calculate kiya, and that is your minus 180 degrees, right? So it is again isko hum bol sakte hai ki ye kya hai, aapka odd multiple of 180 degree hai, to of course wo point to root locus pe lie ho gaya hoga. So that's why point lies on the root locus. To agar point lie ho raha hai to fir hum obviously we can get the magnitude condition. So mod of gh is equal to 1. So ye jo hamara gh function hai, after substituting the value of s is equal to minus 2 plus j5, right, hame jo yahan par gh ka value milega, to uska hame mod nikalna hai. So magnitude nikalna hai. So ye kya aayega aapka, mod of k, right, so k hi aayega, and minus 2 plus j5 ka mod kya aayega, minus 2 square plus 5 square is 25. Similarly 2 plus j5 ka magnitude aayega root of 2 square plus 25, right? So it will be k upon 29, and hence mod of gh is equal to 1, so k is equal to 29. So hence we can find out the system gain by using this angle and magnitude condition of gh. Okay, so this was one point. So abhi tak theek hai, abhi now from this point we will start constructing the root locus. So root locus construction ke liye कुछ 8 or 9 रूल्स आर देयर. सो लेट अस स्टार्ट विद द रूल्स, राइट. नाउ बी केयरफुल, ऑल द रूल्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. ईच एंड एवरी रूल आपको समझना होगा तो जाके आपको रूट लोकस प्लॉट करते आएगा, राइट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल, फर्स्ट इज योर फर्स्ट रूल इज इट इज सिमेट्रिकल. ऑलवेज द रूट लोकस इज सिमेट्रिक अबाउट द एक्स एक्सिस, राइट.
तो ये क्यों होता है? क्योंकि हमारे पास जो पोल्स हैं, नहीं तो जीरो होते, वो कैसे रहते हैं? दे आर आइदर रिपीटेड और रियल और ओनली कॉम्प्लेक्स, बट दैट टू व्हाट दे आर कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट ऑफ इच अदर, राइट? रूट्स जो आपके रहेंगे, पोल्स नहीं तो जीरो, वो कॉम्प्लेक्स कॉन्जुगेट रहेंगे, उसकी वजह से क्या होगा, आपका रूट लोकेश हमेशा सिमेट्री सिमेट्रिक आएगा, राइट? ओके, सो दिस वी विल बी डीलिंग व्हेन वी विल सॉल्व द प्रॉब्लम. सेकंड, नंबर ऑफ रूट लोकस ब्रांचेस, राइट? सो इट डिपेंड्स ऑन व्हाट? इट डिपेंड्स ऑन वेदर द ट्रांसफर फंक्शन इज प्रॉपर ट्रांसफर फंक्शन, इम्प्रॉपर नहीं तो स्ट्रिक्टली प्रॉपर. तो प्रॉपर, इम्प्रॉपर, स्ट्रिक्टली प्रॉपर, दिस आर ओनली द नॉमिनक्लेचर वेयर वेन एवर द डिग्री ऑफ न्यूमरेटर इज लेस देन डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर देन इट इज कॉल्ड एज प्रॉपर ट्रांसफर फंक्शन. इसी को उन्होंने दूसरे लैंग्वेज में बोला है, व्हेन एवर द पोल्स आर ग्रेटर देन नंबर ऑफ पोल्स आर ग्रेटर देन नंबर ऑफ जीरोस देन नंबर ऑफ ब्रांचेस ऑफ द रूट लोकस आर इक्वल टू पी, राइट? इफ नंबर ऑफ पोल्स आर लेस देन नंबर ऑफ जीरोस देन नंबर ऑफ रूट लोकस ब्रांचेस आर इक्वल टू जेड, एंड व्हेन एवर पोल्स आर इक्वल टू जीरो द नंबर ऑफ ब्रांचेस आर इक्वल टू पोल्स दैट इज इक्वल टू जीरो, राइट? सो ये सिर्फ उन्होंने दिया है कि कितने नंबर ऑफ ब्रांचेस रहेंगे. जिसका ज्यादा नंबर रहेगा, अगर ज्यादा पोल्स रहेंगे तो नंबर ऑफ ब्रांचेस आर इक्वल टू पोल्स, अगर जीरो ज्यादा रहेंगे तो नंबर ऑफ ब्रांचेस इक्वल टू जीरो, राइट? एंड द थर्ड पॉइंट विच विल बी कवरिंग इज रियल एक्सिस लोकाई, राइट? तो इसका मतलब ये है कि इफ अ पॉइंट एग्जिस्ट ऑन रियल एक्सिस, राइट, देन रूट लोकस ब्रांचेस देन द सम ऑफ पोल्स एंड जीरोस ऑन द राइट हैंड साइड ऑफ दैट पॉइंट शुड बी ऑड. मतलब आपको अगर ये चेक करना है कि कौन सा पोर्शन एक्स एक्सिस का रूट लोकस पे लाया हो रहा है, तो हमें क्या करना पड़ेगा? सिर्फ एडिशन आता है आपको, तो किसका एडिशन करना है? हमें एडिशन करना है टोटल नंबर ऑफ पोल्स एंड जीरोस, और फिर देखना है कि मैं जो पॉइंट पे खड़ा हूँ उसके राइट हैंड साइड में अगर ऑड नंबर आता है तो फिर रूट लोकस रहेगा, अगर उसके राइट हैंड साइड में इवन नंबर आता है तो रूट लोकस नहीं रहेगा, राइट? सो लेट अस आई विल एक्सप्लेन दिस बाय यूजिंग अ सिंपल एग्जांपल. What he is saying, find the section of real axis which belongs to the root locus, right? Real axis का कौन सा section है जो root locus पे lie होता है? अभी मैं क्या करूँगा? जो root locus पे lie होता है ना, उसको मैं bold कर दूँगा, okay? So let us consider this transfer function as gh is equal to s s plus 2 s plus 4 upon s s plus 3 s plus 5. So how many poles are there? S is equal to 0, s is equal to minus 3, s is equal to minus 5. तो मैंने s इज इक्वल टू जीरो, s इज इक्वल टू माइनस थ्री, s इज इक्वल टू माइनस फाइव को मैंने क्रॉस से प्लॉट कर दिया. ऑलवेज द नंबर ऑफ ऑलवेज द पोल्स आर डिनोटेड ऑन द ग्राफ बाय क्रॉस, राइट? तो जीरो, माइनस थ्री और माइनस फाइव, ये तीन पोल्स थे, उसको मैंने मार्क कर दिया. उसके बाद में जीरोस की बारी, हाउ मेनी जीरोस आर देयर? s इज इक्वल टू माइनस टू, s इज इक्वल टू माइनस फोर. तो जीरो को हम क्या करेंगे? जीरो से प्लॉट करेंगे, नहीं तो एक हॉलो सर्कल से. सो s इज इक्वल टू माइनस टू इज वन जीरो एंड s इज इक्वल टू माइनस फोर इज अनदर जीरो. अभी हमें क्या करना है? अभी हमें चेक करना है, राइट? अभी ये जीरो है, इसके बाद में यहाँ पर गया मैं, आई एम एट दिस पॉइंट. अभी राइट हैंड साइड में देखूंगा हाउ मेनी टोटल नंबर ऑफ पोल्स प्लस जीरो आर देयर, ओनली वन, वन इज ऑड नंबर. तो इन दोनों के बीच में अगर मैं राइट कहीं पर भी खड़ा रहता हूँ और राइट हैंड साइड में देखता हूँ तो टोटल नंबर ऑफ पोल्स पर प्लस जीरो जो है उनका नंबर कैसा आ रहा है? ऑड नंबर आ रहा है. तो इन दोनों के बीच में मैं बोल्ड कर दूंगा बिकॉज रूट लोकस लाइज. अभी देखिए माइनस टू के जैसे मैं इधर में चले जाता हूँ, राइट, तो यहाँ पर अगर मैं राइट हैंड साइड में देखूंगा तो टोटल नंबर कितना है? वन टू. हमें टोटल किसका चाहिए? पोल्स और जीरोस का, राइट? सो दिस इज फर्स्ट नंबर, दिस इज सो दिस इज वन, दिस इज टू. सो राइट हैंड साइड में अभी कितने नंबर आ रहे हैं? कितने? दो नंबर आ रहे हैं. टू इज अ इवन नंबर. सो इन दोनों के बीच में कहीं पर भी जाऊंगा तो राइट हैंड साइड में देखूंगा तो कौन सा नंबर आएगा? इवन नंबर आएगा. मतलब रूट लोकस रहेगा क्या? नहीं रहेगा. सिंपल, राइट? जैसे मैं थ्री के वहां पर जाऊंगा तो फिर से राइट हैंड साइड में देखूंगा, राइट हैंड साइड में कितने नंबर ऑफ पोल्स प्लस जीरो है? वन टू थ्री. तो थ्री कैसा हो गया? ऑड नंबर आ गया. मतलब माइनस थ्री और माइनस फोर के बीच में मैं कहीं पे भी खड़ा रहूंगा और राइट हैंड साइड में देखूंगा तो कितने ऑड नंबर आएंगे? तीन. सो हेंस आई विल शेड इट बिकॉज दिस इज लाइज ऑन द रूट लोकस. सिमिलरली माइनस फोर के वहां पर जाऊंगा तो कितने नंबर है? वन टू थ्री फोर. फोर क्या हो गया? इवन नंबर. मतलब इनके बीच में कहीं पर भी अगर मैं खड़ा रहूंगा तो राइट हैंड साइड में मुझे क्या दिखेगा? ऑड नंबर दिखेगा, राइट? सॉरी, इवन नंबर दिखेगा. हेंस रूट लोकस डज नॉट लाइज बिटवीन माइनस फोर एंड माइनस फाइव. जैसे माइनस फाइव से माइनस इंफिनिटी तक जाता हूँ तो राइट हैंड साइड में ऑलवेज द टोटल नंबर ऑफ पोल्स प्लस जीरो विल बी फाइव एंड फाइव इज ऑलवेज द ऑड नंबर. हेंस माइनस फाइव से लेके माइनस इंफिनिटी तक फिर से मैंने बोल्ड कर दिया है, राइट? सो दिस इज द सेक्शन ऑफ द रियल एक्सिस विच बिलोंग्स टू द रूट लोकस. गेटिंग? तो सिंपल फंडा, दैट्स इट, राइट? Similarly, we can find the second example.
Which of the following point lies on the root locus, right? So 0, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus infinity. Is graph में ये सभी points root locus पे lie होते हैं, right? Okay, अभी इन दोनों में देखें, चलो s square मतलब क्या repeated roots है at what s is equal to 0. तो मैंने दो cross लगा दिए s is equal to 0 पे. फिर बाद में s is equal to minus 1, this is 1, 0, right? S is equal to minus 4, this is 1, pole. Then s is equal to 5, this is 1 pole. अभी देखिए, अभी मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, right hand side में कितने poles है? 2. So 2 is even number. तो यहाँ पर नहीं shade करूँगा. फिर इसके यहाँ पर जाऊँगा. अभी देखिए, ये 1 है, right? Minus 1 है. तो यहाँ पर जाऊँगा, कितने number of total number of poles plus 0 है? 1, 2, 3. तो फिर इसके यहाँ पर 3 आ गए, तो फिर मैं यहाँ पर क्या कर दूंगा, शेड कर दूंगा. इसके यहाँ पर कितने हैं? 4. 1, 2, 3 और 4. सो इसके यहाँ पर शेड करूंगा क्या? नहीं. अभी ये पोल के वहां पर गया मैं, यहाँ पर कितने हैं टोटल? 1, 2, 3, 4, 5. सो 5 इज ऑड नंबर, सो यहाँ पर फिर से मैं शेड कर दूंगा. सो अगेन वी कैन डू इट इन दिस वे. ओके, सो वी कैन से दैट ओके, दिस लाइज ऑन द रूट लोकस, दिस पार्ट ऑफ द रियल एक्सिस लाइज ऑन द रूट लोकस, और दिस इज अ पार्ट ऑफ द रूट लोकस. ओके, सो जस्ट हमें ऑड नंबर देखना है और बाकी कुछ नहीं. दैट्स इट. ओके, एंड यस, देन नेक्स्ट पॉइंट इज असिम्प्टोट एंगल्स, राइट? सो असिम्प्टोट्स, असिम्प्टोट्स क्या रहता है? तो असिम्प्टोट्स आर द रूट लोकस ब्रांचेस व्हिच अप्रोचेस टू इंफिनिटी. रूट लोकस के कौन से ब्रांचेस है जो इंफिनिटी तक जाते हैं, तो उसको बोलेंगे हम असिम्प्टोट्स, राइट? तो हाउ मेनी असिम्प्टोट्स आर देयर? सो वी नीड टू कैलकुलेट हाउ मेनी असिम्प्टोट्स आर देयर. ऑलवेज द नंबर ऑफ असिम्प्टोट्स आर इक्वल टू P minus Z, number of poles minus number of zeros are equal to number of asymptotes, right? Now, asymptotes रहेंगे वो तो infinity पे meet होंगे, लेकिन asymptotes का कुछ angle भी रहेगा. So, हमें calculate करना है the angle of asymptotes. ये मैं फिर से आपको, whenever we will solve the complete problem of the root locus, at that time I will explain, right? So, angle of asymptotes, ये formula 2Q minus 1 into 180 degree divided by P minus Z, right? So this is the angle of the asymptotes, and angle of the asymptotes gives the direction of zeros when poles are greater than zero, and asymptotes are symmetric always about real axis. ये दो points आपको ध्यान में रखने हैं, right? तो asymptotes, why we are finding out the asymptotes? Because what is root locus? Root locus always starts from poles and ends with zero, right? So poles से start होके कहाँ पर जाएगा root locus? Zero पे जाएगा. तो वो कुछ पाथ ट्रेस करेगा. सो वो कौन से पाथ पे जाएगा, उस पाथ का एंगल क्या है, वो हमें देखने के लिए असिम्प्टोट एंगल फाइंड आउट करना है. सो एंगल ऑफ द असिम्प्टोट ऑलवेज गिव्स द डायरेक्शन ऑफ जीरोस, राइट, व्हेन पोल्स आर ग्रेटर देन जीरोस. ओके, या सो दिस इज द पॉइंट. सो वी विल स्टॉप हियर इन दिस लेक्चर, एंड नेक्स्ट पॉइंट वी विल डील इन नेक्स्ट लेक्चर. ओके, सो थैंक यू.